यूट्यूब वीडियो के लिए चाहिए आपको फनी साउंड इफेक्ट। मतलब कि गाइज अगर आप कॉमेडी वीडियो बनाते हो तो उसमें गाइज आप लोग साउंड इफेक्ट और यूज़ करते हो, तो गाइज आप लोग एक गलती करते हो कि वो मतलब कि यूट्यूब से डाउनलोड करके अपने वीडियो के अंदर ऐड कर देते हो। लेकिन गाइज ये सही नहीं है। इसमें आपको यूट्यूब से अगर आप डाउनलोड करते हो तो आपको शायद मिल सकता है कॉपीराइट स्ट्राइक। तो गाइज मैं आज ऐसे कुछ पॉपुलर साउंड इफेक्ट के बारे में बताऊँगा गाइज। इससे आप अपने वीडियो को एक प्रोफेशनल कॉमेडी वीडियो बना सकते हो। कई सारे मतलब कॉमेडी यूट्यूबर जितने भी है सब लोग वो यूज़ करते हैं। तो प्लीज़ वीडियो एंड तक देखना गाइज, क्योंकि वीडियो एंड तक देख लेगा तो गाइज आपको जो मतलब कि पॉपुलर साउंड इफेक्ट, जो फनी साउंड इफेक्ट मतलब कोई भी बड़े बड़े यूट्यूबर यूज़ करते हैं, वो किस तरह से आपको डाउनलोड करना है कॉपीराइट फ्री, आज की इस वीडियो में बताऊंगा। तो वीडियो को लाइक नहीं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना। चैनल पर नहीं तो चैनल गाइज चलिए आपको ले जाते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर। एंड गाइज मोबाइल की स्क्रीन पर ले जाने के बाद ही आपको बताऊंगा कि कॉपीराइट फ्री साउंड इफेक्ट किस तरह से डाउनलोड कर सकते हो। देखो यूट्यूब पर बहुत सारे ऐसे वीडियोज़ मिल जाएंगे जो मतलब कि बोल देते हैं कि यूट्यूब से ही आपको फनी साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे, लेकिन मैं यूट्यूब से डाउनलोड करना आपको नहीं सिखाऊंगा। मैं कॉपीराइट फ्री साउंड इफेक्ट, कई सारे आपको फनी साउंड इफेक्ट देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। तो चलिए आपको ले जाते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर। सो गाइज हम लोग आ गए हैं अपने मोबाइल की स्क्रीन पर। एंड गाइज मैं आपको दिखा देता हूँ कि आपको साउंड इफेक्ट को डाउनलोड करने के लिए क्या करना चाहिए। तो गाइज साउंड इफेक्ट को डाउनलोड करने के लिए गाइज आपको दो एप्लीकेशन की जरूरत है गाइज। एक एप्लीकेशन का नाम है गाइज कॉमेडी साउंड्स, एंड गाइज सेकेंड जो एप्लीकेशन है वो है साउंड बटन। तो गाइज ये दोनों एप्लीकेशन में आप कोई भी मतलब साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हो, कॉपीराइट फ्री है। इसमें कोई आपको कॉपीराइट का मतलब कि झेलना नहीं पड़ेगा, ये बिल्कुल कॉपीराइट फ्री है। तो इस एप्लीकेशन को कैसे डाउनलोड करना है मैं वीडियो के एंड में बताऊंगा। पहले आपको मैं साउंड इफेक्ट को दिखा देता हूं। तो सबसे पहले एक एप्लीकेशन को ओपन करते हैं। एंड गाइज यहाँ पे देखिए बहुत सारे आपको साउंड इफेक्ट देखने को मिल जाएंगे। तो गाइज मैं कुछ प्ले करके आपको दिखा देता हूँ। तो गाइस इस एप्लीकेशन में आपको बहुत सारे मतलब कि साउंड इफेक्ट देखने को मिल जाएंगे। एंड गाइस सेकंड जो हमारा एप्लीकेशन है गाइस, वो एप्लीकेशन है गाइस साउंड बटन। गाइस यहाँ पे तो बहुत सारे आपको साउंड इफेक्ट देखने को मिल जाएंगे। तो देखिए मैं आपको पहले दिखा देता हूँ लाइव, फिर आपको मतलब कि बताऊँगा। तो यहाँ पे जैसे ही ये मतलब कि उस तरह का इंटरफेस आएगा, यहाँ पे आपको साउंड बटन पे क्लिक करना है। एंड गाइस एरो पे क्लिक करना है। एंड गाइस आप देख सकते हो यहाँ पे भी बहुत सारे साउंड इफेक्ट आपको यहाँ से देखने को मिल जाएगा। तो मैं पहले प्ले करके देखूँ। तो देखिए इसमें बहुत सारे साउंड इफेक्ट आपको देखने को मिल जाएंगे। अब गाइज बात करते हैं गाइज इसको डाउनलोड कैसे करना है। तो गाइज यहाँ पे सिंपल आपको डाउनलोड का ऑप्शन दिखा हुआ है, आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कैसे करना है गाइज, सिंपली प्ले स्टोर पहले एप्लीकेशन को गाइज ओपन करना है। एंड गाइज आपको यहाँ पे सर्च करना है गाइज साउंड बटन। एंड गाइज एक एप्लीकेशन का नाम है गाइज साउंड बटन, मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। पहले मतलब कि मैंने जो एप्लीकेशन इंस्टॉल किया है ये है गाइज पहला मतलब एप्लीकेशन, और सेकेंड है गाइज मैं आपको दिखा देता हूँ, ये है साउंड इफेक्ट। तो गाइज यहाँ पे आपको ये एप्लीकेशन नाइजेरिया साउंड कॉमेडी साउंड इफेक्ट, आप इसमें डाउनलोड भी देख सकते हो गाइज। यहाँ पे इतना ज़्यादा इसका 100 के प्लस डाउनलोडर है। इसमें कॉपीराइट फ्री है ये एप्लीकेशन में, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाला। तो आई होप कि गाइज आपको वीडियो पसंद आया। वीडियो पसंद आने पर वीडियो को एक लाइक कर देना। चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक क्लियर बाय। It's not a game, it's a rich thing.